नमस्कार दोस्तों, मैं आपका दोस्त डॉक्टर आशीष। आपका आज के हमारे इस कार्यक्रम में बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, जैसे जैसे हमारी उम्र बढ़ती है, हम 35 प्लस होते हैं, 40 प्लस होते हैं। बढ़ती उम्र के साथ साथ हमारी हड्डियां भी कमज़ोर होना शुरू हो जाती हैं। उनके अंदर कैल्शियम की कमी हो जाती है। जोड़ों के कार्टिलेज घिसना शुरू हो जाते हैं। घुटनों के अंदर, जोड़ों के अंदर जो एक तरह का एक चिकनाई होती है, एक फ्लूइड होता है, एक चिकना पदार्थ होता है, वो ख़त्म होना शुरू हो जाता है, जिससे हमारे घुटनों से कट कट की आवाज़ आनी शुरू हो जाती है। आपने देखा होगा, जैसे आप सीढ़ियाँ चढ़ते हैं, अगर आपके घुटनों से कट कट की आवाज़ आ रही है तो इसका मतलब है कि आपके घुटनों के अंदर की जो चिकनाई होती है, जो फ्लूइड होता है, वो घिसना शुरू हो गया है। जो उसके अंदर कार्टिलेज होता है वो घिसना शुरू हो गया है और फ्लूइड की मात्रा, चिकनाई की मात्रा कम होनी शुरू हो गई है। खासकर औरतों में दोस्तों, जब मेनोपॉज ख़त्म हो चुका होता है, उस समय इनकी हड्डियों से कट कट की आवाज़, चट चट की आवाज़ आनी शुरू होती है और इनकी हड्डियां कमज़ोर होना शुरू हो जाती हैं। ऐसे में दोस्तों, जो हमारा बड़ा जोड़ होता है, जैसे हमारे घुटने के जोड़ हैं, कमर का जोड़ है, कंधे का जोड़ है, जिस पर बहुत ज़्यादा प्रेशर रहता है काम का, ऐसे जोड़ों में हमें लगातार दर्द रहना शुरू हो जाता है। तो दोस्तों, 35 प्लस के बाद या 40 प्लस के बाद हम अपनी दिनचर्या में, अपने खान पान में ऐसा क्या परिवर्तन कर सकते हैं जिससे हम इन सभी प्रॉब्लम से बच सकते हैं। क्योंकि दोस्तों, 35 प्लस के बाद, 45 प्लस के बाद हमें हड्डियों से संबंधित बीमारियां होनी शुरू हो जाती हैं, जैसे अर्थराइटिस होना, जोड़ों से कट कट की आवाज़ आना, मांसपेशियां कमज़ोर होना, जॉइंट्स के अंदर के कार्टिलेज का घिस जाना, या घर में अगर महिलाएं हैं जिनकी एज 40 प्लस है, ऐसी महिलाओं में अगर घुटनों में दर्द होना शुरू हो गया है, या कमर के नीचे वाले हिस्से में दर्द होना शुरू हो गया है, कंधे में दर्द होना शुरू हो गया है, तो ऐसे में उनके शरीर में कैल्शियम की कमी को पूरा करने के लिए, उनकी विटामिन D3 की कमी को पूरा करने के लिए आज एक ऐसी होम्योपैथी की दवाई आपको बताऊंगा, जो एक पेटेंट औषधि है, SBL कंपनी इसको बनाती है। अगर आप ये दवाइयाँ लेना शुरू करते हो तो इससे आपके जोड़ों को पुनर्जीवन मिल जाएगा। जोड़ों का अगर फ्लूइड कम हो गया है तो वो भी इससे दोबारा से बनने लगेगा। तो अगर आप चाहते हैं कि आपको आगे चलकर हड्डियों संबंधित कोई प्रॉब्लम ना हो, तो आपको आज से ही ये दवाई अपनी डाइट में शुरू कर देनी चाहिए। या आपको ऑलरेडी कोई समस्या है, आपको ऑस्टियोआर्थराइटिस है, जोड़ों में दर्द रहता है, जोड़ों में सूजन रहती है, आपकी हड्डियां कमज़ोर हैं, या आपके अंदर विटामिन D की कमी है, तो भी आप अगर इस दवाई को लेना शुरू करोगे तो आपकी बीमारी रिवर्स हो जाएगी। दोस्तों, इस होम्योपैथिक दवाई का नाम है होमकाल। ये एक पेटेंट दवाई है, SBL कंपनी इसको बनाती है और ये टैबलेट की फॉर्म में आती है। दोस्तों, इस दवाई का चित्र भी मैं आपको दिखा रहा हूँ। इस शीशे के अंदर 100 टैबलेट आती है। ये टैबलेट आपको 4-4 टैबलेट दिन में 3 बार मुंह में डाल के टॉफ़ी की तरह चूसनी है, तो इसका आपको बहुत ज़्यादा बेनिफिट मिलेगा। इसके साथ साथ दोस्तों, आपको एक काम और करना है। दिन में सुबह जब सूर्य निकलता है, उस समय, जिस समय सूर्य की बहुत ज़्यादा तेज़ धूप नहीं होती है, उस समय आपको 1 घंटा अपने शरीर पर हल्के वस्त्र पहन के धूप में बैठना है। क्योंकि दोस्तों, धूप से हमें विटामिन D मिलता है और विटामिन D कैल्शियम के ऑब्जर्व करने के लिए बहुत ही बेहतरीन काम करता है। अगर हमारे शरीर में विटामिन D की कमी होती है तो हम कितना भी कैल्शियम खाते रहें, कितना भी दूध पीते रहें, कितना भी पनीर खाते रहें, हमारे हड्डियां कैल्शियम को स्वीकार नहीं करेंगी। हड्डियां कैल्शियम को ऑब्जर्व कर सकें, इसके लिए विटामिन D बेहद ज़रूरी है। और विटामिन D हमें मिलता है धूप से, तो धूप में 1 घंटा हल्की धूप में ज़रूर बैठा करें। तो इस होम्योपैथिक दवाई होमकाल के लेने से हमें क्या क्या लाभ मिलेंगे? अगर आपके घुटनों का फ्लूइड ख़त्म हो गया है या फ्लूइड कम हो रहा है, कट कट की आवाज़ आपके घुटनों से आती है, तो कट कट की आवाज़ें आनी बंद हो जाएगी। आपके शरीर में अगर कैल्शियम की कमी है तो ये आपके कैल्शियम की कमी को दूर करेगा। आपके जोड़ों के अगर कार्टिलेज घिस गए हैं तो ये कार्टिलेज के पुनर्निर्माण में मदद करेगा। दोस्तों, मेरे चैनल हेल्थ इंडिया पर मैं इसी प्रकार के ज्ञानवर्धक वीडियो लेकर आपके लिए आता रहता हूं। तो आपसे रिक्वेस्ट करता हूं कि इस वीडियो को लाइक ज़रूर करें, और अगर आपको वीडियो पसंद आता है तो अपने सभी दोस्तों के साथ शेयर भी करें। आप सभी दोस्तों का बहुत बहुत धन्यवाद। आपको मेरा नमस्कार।